आप देख रहे हैं यू फॉर यू लाइव। जम्मू कश्मीर पुलिस के हाथ एक और बड़ी कामयाबी लगी है। जिस तरह जम्मू कश्मीर पुलिस ने नकेल कसी हुई है ड्रग पैडलर पे। जिस तरह से 2 दिन पहले हमने आपको दिखाया कि 450 ग्राम हेरोइन जिसकी मार्केट में कीमत 45 लाख रुपए थी वो जब्त की थी जम्मू कश्मीर पुलिस ने। और आज एक और बड़ा गैंग को पकड़ा है जो एक कोरेक्स जो एक कफ सिरप है बड़ी तादाद में वो पंजाब से जम्मू की तरफ आ रहा था और ग्रेटर कैलाश में जो नाका लगा था पुलिस का वहाँ उसको दबोच लिया। हालांकि उसने भागने की कोशिश की लेकिन पुलिस ने उसको पकड़ लिया। इस वक्त हम गंगयाल पुलिस स्टेशन में। यहाँ हम आपको तस्वीरों में दिखाएंगे कि कितना उन्होंने यहाँ पे ड्रग्स कह सकते हैं इसको कफ सिरप होता है और ये किस तरह से स्टेट में लाई जा रही थी पंजाब से। ये तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि ये 175 बॉटल्स हैं कफ सिरप की जो नशे के लिए यूज़ करना था और इससे कितना जम्मू कश्मीर का यूथ है वो इससे पीड़ित होना था। कितने घर आज भी बर्बाद हैं इसी नशे के चलते हुए। उसी को लेकर जम्मू कश्मीर पुलिस ने एक नकेल कसी हुई है इसमें तस्करी करने वाले जो ड्रग पैडलर हैं उस पर। और वहीं दूसरी तरफ एक और आदमी को अरेस्ट किया गया जिसके पास से फेक करेंसी बरामद हुई है 51,500 रुपये। और तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि ये वो 2 शख्स हैं जो अलग अलग पॉइंट से पकड़े गए हैं और एक के पास से फेक करेंसी बरामद की गई है और दूसरे के पास से ये 175 बॉटल जो हैं कफ सिर्फ वो बरामद किया गया है। और ये बड़ी कामयाबी लगी है जम्मू कश्मीर पुलिस के हाथ। और पुलिस ने ड्रग पैडलर पे एक नकेल कसी हुई है और ज़रूरी भी है। जिस तरह से जम्मू कश्मीर के हालात हैं यूथ जो है नशे की ओर जा रहा है तो पुलिस की तरफ से एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। लगातार कुछ ना कुछ ये डेवलपमेंट होती रहती है। कुछ बात करने के लिए हमारे साथ हैं SDPO रफ़ीक मनहास साहब, उनसे बात करते हैं। सर, एक और बड़ी कामयाबी पुलिस के हाथ लगी है। पिछले 2-3 दिन से बात की जाए तो पुलिस के इसी तरह के पहले भी आपने 450 ग्राम हेरोइन जिसकी कीमत जो है 45 लाख बताई जाती है, आज 175 बॉटल्स। किस तरह से आप देखते हैं कितना बड़ा ये गैंग हो सकता है? थैंक यू सर। ये तो पिछले दिनों भी यहाँ 450 ग्राम हीरोइन पकड़ी थी हमने। उसके बाद निटोरियस थी पकड़े और उस पर रिकवरी भी हुई। तो आज हमारे ग्रेटर कैलाश के चौकी अफसर विकी थापा उन्होंने नाका लगाया था फारा चौक में और गंगयाल SHO नाइट अली इन्होंने कुजवानी में नाका लगाया था। सरप्राइज़ नाके लगते हैं और ख़ासकर जो है हमारे सीनियर अफसर साहिबान की डायरेक्शन है कि ड्रग्स पे जो है ज़्यादा तवज्जो दी जाए और इसको यूथ जो है जो एडिक्टेड हो रहे हैं उनको फ्री ऑफ एडिक्शन किया जाए। तो उसी सिलसिले को लेके हम नाका वगैरह चलता रहता है। तो फारा चौक में जब नाका था तो SI विकी थापा इंचार्ज पुलिस पोस्ट उन्होंने एक शख्स जो था उसको रोका, राकेश कुमार को। तो जब उसको सर्च किया मोटरसाइकिल पे था और बैग था उसके पास तो 175 कोरेक्स की बोतल्स उससे रिकवर हुई। तो और उसके सेमिनरी कजवानी में जो SHO नाइट अली साहब ने नाका लगाया था तो वहाँ भी उन्होंने नाके के दौरान रमेश कुमार को पकड़ा जो कि आरसपुरा का रहने वाला है और उससे जो है 51,500 रुपये जो है फेक करेंसीज जो है रिकवर हुई है। तो इसमें ये निटोरियस ड्रग पैडलर है और ये निटोरियस ही फेक करेंसी का जो काम करता है। ये इसके प्रायर दिस जो 5 केस ऑलरेडी रजिस्टर हो चुके हैं फेक करेंसी के, बिशना, मीरा साहब, आरसपुरा, अरनिया, और ये छठा केस जहाँ गंगयाल में रजिस्टर हुआ है। और इसी तरह जो ड्रग पैडलर है उसके भी ऑलरेडी केस रजिस्टर है और ये ऑलरेडी जेल में थे। हार्डली 3-4 महीने इनको बाहर आए हुए हैं तो ये अपने फिर दोबारा उस कारोबार में लग पड़े हैं। और अब हम जो है कि इनका डोजर तैयार कर रहे हैं वो SSP साहब को सबमिट करेंगे और उम्मीद है कि इनको PSA में बुक करेंगे। सर, आपको लगता है कि ये जो लोग हैं बार बार गिरफ्तार होते हैं, सज़ा मिलती है, वापस इसको अपनाते हैं, वापस यही काम करते हैं, आपको लगता है कि इसके पीछे और जो बड़े लोग भी हैं जो इसमें इन्वॉल्व हैं उन तक पहुंचने की ज़रूरत है? एक गैंग की शक्ल में काम कर रहे हैं, ये छोटी कठपुतलियाँ हैं? नहीं, ये छोटी कठपुतलियाँ मत इनको समझा जाए क्योंकि जिस जो फेक करेंसी वाला है उसके खिलाफ अगर 5 केस रजिस्टर हो चुके हैं तो मैं तो समझूंगा जम्मू का जो मेन है और इसके पीछे कौन है वहाँ तक हम इसकी इन्वेस्टिगेशन जा रहे हैं। इसकी तय तक पहुँचेंगे कि ये गैंगस्टर पीछे किंगपिन और कौन है, इसको और कौन कौन लोग इन्वॉल्व हैं और कैसे ये काम करते हैं, किस तरीके से करते हैं। इसी तरह से कोरेक्स जो पकड़ी है तो उसमें ये दिल्ली से बता रहे हैं कि दिल्ली से हम इसको लाते हैं। तो वो दिल्ली में हम देखेंगे कि यहाँ से और कनेक्टिविटी किसकी है, दिल्ली कौन से वो लोग हैं जो मतलब कि होल सेल में इसका काम कर रहे हैं और हमारा जम्मू का जो स्टूडेंट्स हैं और जंग यूथ है उसको बर्बाद करने की कोशिश की जा रही है। तो मैं ये भी कहूँगा कि हर अपनी जो हमारी सिविल सोसाइटीज़ है, पेरेंट्स हैं, इस पे ज़्यादा तवज्जो दें
और जहाँ भी इस किस्म की इन्फॉर्मेशन मिलती है पुलिस के साथ शेयर करें और एक मुद्दा बना लें कि ये जो फ्री एडिक्शन जहाँ ड्रग्स जो है JNK में नहीं होने देनी है, नहीं चलने देनी है। ये तभी होगा, पुलिस तो इसमें ऑन जॉब है। हमें टाइम टू टाइम मतलब इसकी डायरेक्शन सीनियर्स आपसे मिलती रहती हैं और उसमें हम वर्क भी कर रहे हैं। मगर जब तक हम सब लोग इसमें इकट्ठा होकर काम नहीं करेंगे तो कोई भी चीज़ है नष्टो नबूद जड़ से नहीं हो सकती है। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि हर बंदा इसमें आए और ड्रग्स का कम से कम जो है ये ख़त्म करे, ताकि बच्चे हमारे जो खेल कूद में फिटनेस हैं, पढ़ाई में कामयाब, पढ़ने में कामयाब हों और अपना जो है नेशन के ये मैं ये कहूँगा कि जो हमारा यूथ है ये नेशन का सरमाया है। तो इन्होंने सब करना है। तो इनके लिए जो गलत रास्ते में इनको ला रहे हैं या कर रहे हैं तो उसको हमें अवॉइड करने के लिए या रोकने के लिए सख्त से सख्त कदम लेने हैं। और जो नहीं सुधर रहे हैं तो वो PSA के तहत भी अंदर जाएंगे और सख्ती से कार्रवाई होगी। ड्रग्स और यूथ के बीच जो खड़ा है वो जम्मू कश्मीर पुलिस है, बाखूबी अपना रोल निभा रही हैं। जिस तरह से तस्वीरों में एक बार फिर से आपको दिखा दूं, ये वो 175 बॉटल्स हैं जो इनसे बरामद हुई है और दूसरी तरफ ये फेक करेंसी जो 51,500 रुपये की है। एक बड़ा चैलेंज है जम्मू कश्मीर के लिए कि ये यूथ किस हो जा रहा है। अगर 175 बॉटल्स यहाँ पे आई हैं तो इसकी डिमांड भी रही होगी, पहले भी ये काम करते रहे हैं। जिस तरह की इनकी हिस्ट्री बताई जा रही है कि ये पहले भी सज़ा काट चुके हैं और वापस इसी प्रोफेशन में आते हैं, इसी को अपनाते हैं क्योंकि आसान रहता है, पैसा कमाना आसान है। लेकिन कहीं ना कहीं जो एक यंग जनरेशन है उसको दीमक की तरह चाटता है ये नशा और काफ़ी दिक्कत की बात है। और जम्मू कश्मीर पुलिस जो है वो अपना काम बाखूबी निभा रही है। और जिस तरह से पिछले दिनों की बात की जाए, हर रोज़ एक नया जो ड्रग पैडलर है उसको पकड़ा जा रहा है। ज़रूरत है इनको सज़ा देने के साथ साथ इनकी एक काउंसलिंग भी करने की। जाहिर सी बात है अनएम्प्लॉयमेंट भी रहता है, वो भी एक रीज़न रहता होगा और आसानी से जो पैसा कमाने का तरीका है वो भी एक इनके लिए होगा। लेकिन ज़रूरत है सज़ा के साथ साथ इनको काउंसलिंग करने की और इस तरह के और नाके जो है जम्मू कश्मीर पुलिस लगाए। हालांकि जम्मू कश्मीर पुलिस ने जे पिछले कुछ महीनों की बात की जाए तो ये छठा बड़ा जो ड्रग्स का एक खेप थी जो जम्मू आ रही पकड़ा गया है। और जम्मू कश्मीर पुलिस पूरी तरह से सतर्क है। ज़रूरत है इस पर और नकेल कसने की ताकि जम्मू कश्मीर से ये नशा जो है पूरी तरह से ख़त्म हो सके। जम्मू से शुभम कुमार के साथ रविंद्र सिंह, U4U के लिए।